देख सकते हो सारे को इतनी बारिश थी है, तकरीबन 2 घंटे मुसलसल बारिश थी तो बाद हर वक्त पे सारे पानी खा गए। देख सकते हो हर पास ही देख, और ठंडी ठंडी हवा चल रही है, सर्दी पा गई है। तो इतना ज़्यादा बारिश थी की वजह तो सारा पानी पानी खा गए। देख सकते इतनी ज़्यादा बारिश, देख सकते हो हर मतलब कि सारे वक्त पे फुल थी पानी ना। देख सकते हर पास ये वक्त पे देख सकते हो ये भी इतनी ज़्यादा बारिश थी। हाल भी बदल पाए बदल तो देख सकते हुए सारे को आज तूफानी बारिश थी है, हर पास पानी पानी खा गया था। इतनी ज़्यादा बारिश थी है सारे को आज, इतना पानी खा गया। ये देखो हाल थोड़ी थोड़ी बारिश थी नहीं खाई, तकरीबन मुसलसल 2 घंटे बारिश थी। इतना ज़्यादा बारिश थी ना, फुल तेज़। मैं जी बता दिखाई ना बदल आए ना, फुल तेज़ बारिश थी आज सारे को। हाले तक भी थी नहीं खाई हल्की हल्की बारिश, और ठंडी ठंडी हवा चल रही पई है। पानी खा गया खेता ने रकबर, इतना सारा पानी खा गया। पहली बार जिंदगी में इतना ज़्यादा बारिश दिखी हुई। देख सकते इतनी तेज़ बारिश थी ना सारे को आज। क्या तुम्हारे को इतनी तेज़ बारिश थी है कमेंट में लाजमी दिसे सो, जिमें मैं तो बदल दिखाई ना इतने तेज़ आने पान बहुत ज़्यादा सारे को आज बारिश थी। तकरीबन 2 घंटे मुसलसल बारिश थी है, तो उन्हें ना इतना पानी खा गया। ये सैलाब नहीं आवे ना खेता ने उंगा लगता है सारे, लेकिन ये सैलाब नहीं। हाँ इतनी ज़्यादा बारिश थी ये सारे को आज। ये सारा बारिश का पानी है, देख सकते हो तुम हर पास पानी खा गया। ये देखो, और ठंडी ठंडी हवा चलती पई है। तू तो ऐडी थी गन मुसलसल सारे को बारिशां थी कहीं, हुन भी अज भी बहुत तेज़ बारिश थी है, तूफानी बारिश थी। हर पास पानी पानी थी गए। तो आपको जो मैं पहले दिखाई बदल कितने खतरनाक आन, तामस कितनी तेज़ बारिश थी सारे को आज। इतना ज़्यादा बारिश थी मेरी वजह तो काफ़ी जगह पे सैलाब आ चुके, यानी फ्लड आ चुके। अल्लाह ताला सारे को महफूज रखे, तो तुसें दुआ करनी है अल्लाह माफ़ कर। 2 घंटे मुसलसल बारिश थी मतलब बावजूद इतना ज़्यादा पानी खा गए सारा। तो मतलब देहात का इलाका है, तो हुए पानी खुश्क थी, वैसी ज़मीन खुश्क कर गई सी। तो ये बजावा नहीं पानी खा गया ना, सैलाबी सूरत हाल बन गई है कई जगह ते। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह खैर करे। तुसें दुआ करनी है। तो अज दे व्लॉग दा थई एंड करने से, तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर सो। तो बात मिल से एक नवी वीडियो ना, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।